हेलो दोस्तों, चलिए आज हम खस्सी का गोड़ी का रेसिपी बनाने जा रहे हैं और अभी जा रहे हैं खस्सी गोड़ी लाने के लिए। अभी हम नया विधानसभा पहुंचे हैं त्रिल, वहां से खस्सी का गोड़ी लेंगे, फिर उसके बाद घर पर बनाएंगे। कैसे बनता है आपको पूरा हम वीडियो दिखलाएंगे। तो यहाँ पर हम मटन दुकान आ गए हैं और यहाँ पर बहुत दूर दूर से आते हैं। भैया का जो मटन दुकान है बहुत बढ़िया मिलता है और आँख मूंद कर ले जाते हैं। और ये देखिए बुदरा मटन शॉप है, हम भी आते हैं यहाँ पर लेने के लिए और काफ़ी इनको पास भीड़ रहता है। हम अभी लेट से आए हैं, नहीं तो अभी काफ़ी भीड़ था। आज हम आए हैं खस्सी का गोड़ी लेने के लिए। खस्सी गोड़ी है, आज इसका रेसिपी हम बनाएंगे। और कैसे दिए भैया? 50 रुपये पीस। कुछ कम नहीं कीजिएगा? लेंगे 7-8-10 पीस लेंगे। 45 का दाम दीजिएगा। हाँ 45 रुपये का दाम दीजिएगा। 45 रुपया? अरे कुछ का और कम कीजिए। इधर सुनिए ना। ओरिजिनल खस्सी खाइएगा तो गोड़ी का दाम तो लगेगा ना। अच्छा चलिए ठीक है, ये वाला हमको पैक कर दीजिए, है ना भैया? ठीक है भैया, पैक कर देंगे। ठीक। मैं यहाँ से खस्सी गोड़ी में लेने जा रहा हूँ और इसके बाद ले जा करके मैं बनाऊँगा और इसका रेसिपी कैसे बनता है गोड़ी, उसका आपका रेसिपी हम आपको दिखलाऊँगा। थैंक यू, धन्यवाद। हम घर पर आ गए हैं। यही मेरा घर हुआ, छोटा सा मकान। देखिए गर्म पानी कर दिए हैं और पानी पूरा हार्ड गर्म बॉयल होना चाहिए, तब जाकर के ये गोड़ी जो है आपका अच्छा से रिसीव हो जाएगा, साफ हो जाएगा। और ये कब गोड़ी डालें, ये ना कि एक ही बार डाल दें। एक डालिए, एक साफ कीजिए और उसके बाद में आपको फ्रेश होगा। चलिए मैं अब स्टार्ट करता हूँ मैं आपको साफ करने का रेसिपी। ये हो गया मेरा चाकू और इस गोड़ी को अब हम इसको डालेंगे। 10 से 15 सेकेंड इसमें डालना है, उसके बाद में इसको निकालिए। निकलने के बाद में इसको इस तरह से पकड़ें। तो देखिए गोड़ी पूरा अच्छी तरह से साफ कर दिए हैं और फ्रेश हो गया है। अब इसको कुकर में 8 से 10 सीटी इसमें लगाएंगे ताकि ये पूरा सीज जाए। और इसी का पानी से मसाला भून करके और फिर इसको मसाला मिला करके ये करेंगे। इसको अब डाल रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त लगता है इसे बनने में। और डायरेक्ट मसाला देकर भूंजेंगे, चिमड़ हो जाता है, मसाला पूरा टाइट हो जाता है, इससे मज़ा नहीं लगता है खाने में। इसको पहले ही इसको उबाल कर ले ताकि बढ़िया से सीज जाए तक। और जब मसाला जब मिलाएंगे उसमें मेरा मसाला जले नहीं। तो इसी तरह से इसको हम 8 से 10 सीटी देंगे। और उसके बाद हम
ये रेडी होगा। अब चलते हैं हम लोग मसाला का तैयारी करने के लिए। 2 टमाटर, प्याज 5 से 7 और अदरक, लहसुन, इसको अब फ्रेश छीलेंगे, मसाला तैयार करेंगे। दरवाज़ा मेरा 10 सीटी कंप्लीट हो जाएगा। अब दोस्तों अब मसाला की तैयारी करने जा रहे हैं और इसी तरह इसको साफ करेंगे। इसमें मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है। इसमें मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है, बहुत जितना इसमें मेहनत है उतना ही टेस्ट है। और खस्सी का हर पार्ट का स्वाद अलग है। खस्सी की मुंडी का स्वाद अलग है, उसके बाद में गोड़ी खाई उसका स्वाद अलग है, मीट खाई उसका स्वाद अलग है, और पचौनी खाई उसका स्वाद अलग है। सब अलग अलग है। बनाने की प्रक्रिया एक ही है, लेकिन इस गोड़ी में बनाने में बहुत सारा मेहनत लगता है। इसलिए बहुत कम लोग नहीं चाहते हैं बनाने के लिए। हमको तो खाने का शौक़ लगा, इसके लिए हम मेहनत कर रहे हैं और इसको बनाएंगे। उसके बाद दिखाएंगे कैसा बना। आप इसी तरह वीडियो बनल रहे हैं, सब्सक्राइब कर दें और बेल घंटे कॉल पर दबा दें। जैसे हम बना रहे हैं दोस्त, एक बार वैसा बना करके आप देखिए, बहुत अच्छा लगेगा। कल इसका लहसुन का रेसिपी, लहसुन छीलेंगे। उसके बाद एक सामान देखिए, मेरा प्याज ब्राउन हो चुका है। इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसमें इसमें जाएगा अदरक का पाउडर, धनिया का पाउडर, गोलकी का पाउडर 1 चम्मच, जीरा का पाउडर 1 चम्मच, ये मिक्स भेज है, इसको 2 चम्मच डालेंगे। ये मिर्चा स्वाद अनुसार, ज़्यादा तीता ना हो और ज़्यादा कम ना हो। अपना स्वाद अनुसार नमक, इसमें डाल दीजिए कलर लाने के लिए कश्मीरी मिर्च। इससे कलर बहुत बढ़िया आता है। इस तरह से बनाइएगा, बहुत शानदार बनता है, बहुत अच्छा टेस्टी आता है सब्जी बन गोड़ी में। थोड़ा सा मसाला सूख गया है, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, जो वही पानी है गोड़ी का।
ये मसाला थोड़ा सा पकने देंगे। इसमें थोड़ा गरम मसाला डाल दें, हम बुक करके रख दिए थे। थोड़ा सा प्याज डाल दीजिए, ज़्यादा नहीं डालना है। कैसे कलर देख कैसा, अब गोड़ी को इसमें हम डाल करके थोड़ा सा भूंजेंगे 2 से 5 मिनट, और हमारा ये गोड़ी का रेसिपी बनकर रेडी। ये हमारा गोड़ी थोड़ा सा ग्रेवी वाला बनाए हैं ताकि चावल के साथ में खा सके।